Hello everyone, welcome back to my channel. So these are your shout outs names. So please hit the subscribe button and click on the bell icon also for more new slime videos. So I hope you all are enjoying my slime videos. तो नीचे दिए गए लाइक बटन को क्लिक करके आप मेरे जो सेकंड चैनल है आयरनी स्टार DIY उसे भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हमारा 2 इंग्रेडिएंट नो बोरैक्स स्लाइम हम बनाना स्टार्ट करते हैं, जो कि होम इंग्रेडिएंट से भी आप बना सकते हैं एंड बहुत ही इजी वे में। आपको यहाँ पर कोई बोरिक एसिड किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। ओके, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक ले लिया है बाउल। देन हम यहाँ पर कोई भी ग्लू ले सकते हैं और ये वाला ग्लू आपको ओनली 5 रुपीज़ में अवेलेबल हो जाता है। देन जो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट होगा वो है हमारा वाटर। लेकिन ध्यान रहे वाटर हमें बिल्कुल 2-3 ड्रॉप्स ही ऐड करना है, ज़्यादा नहीं ऐड करना है वरना हमारी स्लाइम नहीं बनेगी। तो ध्यान रहे ओनली 2-3 ड्रॉप्स हमें यहाँ पर वाटर ऐड करना है एंड ग्लू एंड वाटर को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो ये हो गया हमारा अच्छी तरीके से मिक्स। देन आप देख सकते हैं ये कितना क्लियर है। सो नेक्स्ट जो हम ऐड करने वाले हैं वो यहाँ पर हम कलर ऐड करेंगे। तो हमारा जो ग्लू है वो ब्लू कलर है और हम जो कलर ऐड करने वाले हैं वो है येलो। तो ब्लू एंड येलो मिलकर यहाँ पर बनने वाला है ग्रीन। तो देखिएगा आज हम लोग ग्रीन स्लाइम बनाएंगे बहुत ही इजी वे में, विदाउट बोरैक्स, विदाउट बोरिक एसिड एंड विदाउट कॉन्टैक्ट लेंस सॉल्यूशन। तो ये हो गया हमारा मिक्स कलर। तो जो आजकल ठंडी में सभी लोगों के घर में बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है और किचन इंग्रेडिएंट में बेकिंग सोडा। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम मिक्स कर रहे हैं यहाँ पर कुकिंग सोडा यानी कि बेकिंग सोडा, जो किसी के भी घर पर इजीली अवेलेबल होता है किचन पर। ओके, तो हम यहाँ पर थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एंड यहाँ पर हम जो ठंड के समय पर क्रीम यूज़ करते हैं, आई थिंक आप गेस कर सकते हैं कि हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट कौन सा है, दैट इज़ बोरोलिन। तो हम यहाँ पर बोरोलिन ऐड करने वाले हैं। तो अब हम यहाँ पर बोरोलिन लेकर अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे विद दिस ग्लू। तो चलिए अब हम इसे अच्छे से स्टर करेंगे। तो ज़रूरत पड़ेगी तो हम थोड़ी बहुत और बोरोलिन ऐड कर सकते हैं। तो अब हमें इसे तब तक मिक्स करते रहना है जब तक हमारा स्लाइम नॉन स्टिकी बनकर रेडी नहीं हो जाता है। सो लेट्स मिक्स इट। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये वाली स्लाइम रेसिपी कैसी लगी। और भी अगर आपके पास कोई न्यू स्लाइम रेसिपीज़ हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आई विल ट्राई दैट ऑन माई चैनल। सो लेट्स एन्जॉय द होल वीडियो।